तहरीक पाकिस्तान के रवां दमा बाबा सहाफ़त का लक़ब पाने वाले सहाफ़ी और शायर मौलाना ज़फ़र अली ख़ां को बिछड़े 63 बरस बीत गए। मौलाना ज़फ़र अली ख़ां 1873 में वज़ीराबाद के नवाही गांव कोट अमारत में पैदा हुए, जिन्होंने अपनी कलम की ताकत से आज़ादी की तहरीक को फ़िरंगी के सामने सर उठाकर बेबाक सहाफ़त करके पूरी दुनिया में नाम पैदा किया, जिनकी बरसी डस्का प्रेस क्लब के ज़रिए तमाम बनाई। बरसी में डस्का प्रेस क्लब के तमाम मेंबरान ने भरपूर शिरकत की और बाबा सहाफ़त की बेबाक सहाफ़त पर अज़हार ख्याल भी। बाबा सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली खान की अज बरसी का दिन है। ये वो मोहसन ने जिन्हें पाकिस्तान बनने तो पहले भी ज़िमीदार अखबार जरा निकाला और लोगों को अवेयरनेस दी कि मुल्क पाकिस्तान जरा वो बनना चाहिए। और मैं उन्होंने इन्होंने काफिशा के खराज तहसीन भी पेश करना। ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਆਪਣੇ ਮੌਸਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੀਆਂ ਉਹ ਕੌਮਾਂ ਤਰੱਕੀ ਵੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਉਹ ਮੌਸਮ ਸਨ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਬਰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹੀ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਰਾਜ ਤਹਿਸੀਨ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਇਕਦਾਮ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਰਾਜ ਤਹਿਸੀਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ तमाम ਮੁਲਕ ਦੇ ਸਹਾਫੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਦੀ ਬਰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਸਾਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮਨਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਡਸਕਾ ਪ੍ਰੈਸ ਕਲੱਬ इंशाअल्लाह ताला हर साल अपने मोहसन बाबा सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली खान की जी है ना वो बरसी हर साल जी मनाया करेगा। जी आज बाबा सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली ख़ां की बरसी है। इस मौका पर हम डस्का प्रेस क्लब के ज़ेर तमाम मुनक़दा प्रोग्राम में ये अहद करते हैं कि हम उनके बताए हुए अफ़कार और उनके बताए हुए तरीक़ाकार के मुताबिक सहाफ़त को जो है ना सहाफ़त करेंगे ताकि ये मुआशरे में निखार पैदा हो सके। सहाफ़त एक मुकद्दस पेशा है जिन्हों सब तो पहला जिस तरह के चेयरमैन साहब ने दसिया है कि पाकिस्तान बनन तो पहला भी वो सहाफ़त लिए काम करते रहे तो वो अच्छा इकदाम है। जिस तरह वो बेहतरीन सहाफ़त नूं सर अंजाम देंदे रहे ने, सानू सारे दोस्तों को चाहिए कि उन्होंने नक्शे कदम ते चलिए और अच्छी सहाफ़त मुस्बत सहाफ़त नूं अगे। 27 नवंबर 1956 को वफात पाने वाले मौलाना ज़फ़र अली ख़ां क़याम पाकिस्तान के बाद भी हक परस्तों और सहाफ़ियों के हकूक़ के अलमदार बने रहे। इनका किरदार आज भी सहाफ़ियों के लिए मशग़िल राह है। कैमरामैन अब्दुल अहद के साथ रूहान आबिद, डस्का।